चलिए हम आज आपको कुछ दिखाते हैं। ये मेरा बाइक है। रोज़ पक्षियाँ इसमें घोंसला बना देते हैं डिक्की में। देखो अंडे भी दे दिए। और ये टोकरी मैं इसलिए रखा हूँ क्योंकि वो उसमें बनाते थे, रोज़ मैं फेंकता था। टोकरी रख दिया हूँ ताकि इसी में बनाए, ताकि इसको पेड़ वगैरह में लटका सकूँ, क्योंकि रोज़ रोज़ घर उजाड़ना इसका भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा था।